अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है मोहम्मद हाशिम और आप देख रहे हैं एमेचर बर्ड्स। दोस्तों, आज की ये वीडियो सुहांजने के बारे में है, जिसमें मैं बताऊंगा कि सुहांजना इंसानों और परिंदों के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। सुहांजने को इंग्लिश में मोरिंगा कहा जाता है। ये दरख्त हमारे पाकिस्तान का एक देसी दरख्त है जो तकरीबन पाकिस्तान के हर किसी इलाके में पाया जाता है, या फिर इसे पाकिस्तान के किसी भी इलाके में आसानी से उगाया जा सकता है। इसके अलावा ये दरख्त भारत, अफ़गानिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश में भी आसानी से उगाया जा सकता है। जदीद साइंसी रिसर्च ने जो इस दरख्त के बारे में हैरानकुन इंकशाफात किए हैं, इसके बाद यूरोप और अमेरिका में इसकी धूम मची हुई है। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि पाकिस्तान में अभी तक इसके मुताल्लिक मालूमात ना होने की वजह से इसे सिर्फ़ और सिर्फ भेड़ बकरियों का चारा ही तस्वर किया जाता है। इस दरख्त का तकरीबन हर हिस्सा ही काबिल इस्तेमाल है, जैसा कि इसके पत्ते, जड़ें, शाखें और फलियां वगैरह। यूरोप और अमेरिका की बहुत सारी फार्मा कंपनीज इसके फूड सप्लीमेंट्स और मल्टीविटामिन्स बनाकर फ़रोख्त कर रही हैं। जापान की एक मारूफ दूध की कंपनी मोरिंगा के नाम से बच्चों के लिए दूध बनाती है, जिसमें सुहांजने की ग़िज़ाइयत को शामिल किया जाता है। WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन गुज़िश्ता 40 सालों से बतौर हेल्थ सप्लीमेंट इस दरख्त को इस्तेमाल कर रही है। कहा जाता है कि सुहांजना 300 से ज़ायद बीमारियों या सेहत के मसलों में इंतहाई मुफीद है। ये इंसानों और परिंदों के लिए यकसा मुफीद है। यूँ तो इसके फ़वाइद की लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन चंद एक इंतहाई अहम फ़वाइद मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जो कि ये हैं। जिस्म के कुदरती मुदाफ़ती निज़ाम को बढ़ाता है, दिमाग और आँखों को ग़िज़ा फ़राहम करता है, जिस्म में मौजूद सेल्स को फ़रोग़ देता है, चेहरे पर झुर्रियों और बारीक लकीरों के बनने को कम करता है, जिल्द को खूबसूरत बनाता है, निज़ाम हाज़मा को दुरुस्त करता है। ये एंटी ऑक्सीडेंट और एंटी फंगल खसूसियात का हामिल है, जिस्म की क़ुव्वत को बढ़ाता है, सेहतमंद खून के निज़ाम को फ़रोग़ देता है, सोजिश को रोकता है, जिस्म में शुगर की मिक़दार को कम करता है, मैदे के अल्सर में मुफीद है, कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कंट्रोल करता है, याददाश्त को बढ़ाता है। मज़ीद फ़वाइद आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं। इंसान इसको बहुत से तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि बारीक काट कर सलाद में मिक्स कर देना या फिर इसका अचार बनाकर खाना। और भी बहुत सी रेसिपीज़ आपको इंटरनेट पर बआसानी मिल जाएंगी। अब ये जान लेते हैं कि हम इसे परिंदों को किस तरह इस्तेमाल करवा सकते हैं। अच्छा दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास इस वक्त सुहांजने की जड़ है, जिसे अक्सर सुहांजने की मूली भी कहा जाता है। तो आप इसे अपने पैरट्स को दो तरीक़ों से डाल सकते हैं। पहला तो आप इसे ऐसे ही रख दें या इसे पीसीज में काट दें। दूसरा ये कि आप जैसे लहसुन का पानी मैंने निकालने का तरीका सारा बताया था, उस तरह आप इसका पानी निकालें और अपने पैरट्स के पीने वाले पानी के अंदर मिक्स कर दें। तो अभी मैं ये जो है अपने पैरट्स को इसी तरह यानी कि 2-2, 3-3 पीसेस करके तो ये डाल दूँगा। ये आ गए और अभी ये खाना भी शुरू कर देंगे। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज की इस वीडियो का इख्तिताम होता है। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, और अगर नहीं पसंद आई तो इसे डिसलाइक करने के साथ साथ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो की क्या चीज़ बुरी लगी है। वीडियो का एंड तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।